हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ब्रेड की साइडों का नाश्ता। तो फ्रेंड्स, ब्रेड जब हम सेकते हैं तो उनके एजेस बच जाते हैं। फ्रेंड्स, बच्चों को लंच बॉक्स में भी जब हम रखते हैं तो इसके एजेस बच जाते हैं, तो ये वेस्ट जाते हैं, या फिर हम इनका ब्रेड क्रम्स बना लेते हैं। तो बिल्कुल नए तरीके का आज नाश्ता बनाएंगे। तो आधा कप बेसन लिया, 2 चम्मच आटा लिया है, इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, भुना हुआ जीरे का पाउडर, अमचूर पाउडर, लाल मिर्च मैंने डाली, तो मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पर लिया है मैंने फिर तिल। तो ये नाश्ते में बहुत अच्छे रहेंगे और हेल्दी भी फ्रेंड्स रहेंगे। तो फ्रेंड्स, कैल्शियम होता है इन सीड्स के अंदर, और जो बेसन है इसमें आयरन है, तो इसको हम बढ़िया सा सेकेंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनने वाला है। तो यहाँ पर हम मीडियम गैस पर इनको फ्राई करेंगे क्रिस्पी होने तक। जब इनमें कलर आ जाएगा बहुत अच्छा, तो फ्रेंड्स इनको निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आप ये नाश्ता बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, आप इनको चाय कॉफ़ी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।